नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट आपका गाइड उज्ज्वल बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने चैनल गाइड फॉर टेक उज्ज्वल में। तो फाइनली दोस्तों हमारे पास एक न्यू प्रोडक्ट आ गया है रिगर की तरफ से। जी हाँ, काफ़ी अमेजिंग प्रोडक्ट है। आज की इस वीडियो में करने वाला हूं अनबॉक्सिंग और आप लोगों के लिए कुछ सरप्राइज भी है। तो इसकी अनबॉक्सिंग देखने के लिए काफ़ी अमेजिंग प्रोडक्ट है। इस वीडियो में बनी रहिएगा, वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए जान लेते हैं। सो दोस्तों ये कुछ हमें बॉक्स मिल जाता है जो कि रेगर की तरफ से आता है और देखते हैं इस बॉक्स में हमें क्या आया है। मैं करूंगा इस वीडियो में अनबॉक्सिंग और आप लोग के लिए छोटा सा सरप्राइज़ भी है। लेकिन अनबॉक्स करने के लिए हमें चाहिए होगा एक बेहतरीन नाइफ़। तो हम इस नाइफ़ को करेंगे ओपन। पुराना नाइफ़ है लेकिन काम बहुत अच्छा करता है। दोस्तों यहाँ पर अगर आप देखते हो तो मॉडल टाइप आपको मिल जाएगा और ब्लैक कलर में दोस्तों ये है। और आप देख सकते हो यहाँ पर इसकी जो प्राइस है वो भी मिल जाती है। हालाँकि मैं आपको याद दिला दूँ कि अगर आप इसे बाई करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। लेकिन उससे पहले चलिए जल्दी से हम करते हैं इसको अनबॉक्स। तो यहाँ पर मैंने लाइफ लगाई और मैं कर लूँगा प्यारा सा कट। जी हाँ, तो मैंने यहाँ पर कर लिया है बॉक्स को कट बहुत ही आराम से। तो मैं करूँगा यहाँ पर इसकी पन्नी को पहले रिमूव। तो इसमें आपको 2 स्पीकर्स की क्वांटिटी देखने को मिल जाती है। जी हाँ, तो ये दोनों ही स्पीकर एक साथ आप इसे यूज़ कर सकते हो, मतलब एक साथ ये बजेंगे। इसी को कहते हैं TWS। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ऊपर रेगर की ब्रांडिंग मिल जाती है। एयर ड्रम 400 यहाँ पर लिखा गया है। TWS रेडी ब्लूटूथ स्पीकर मिल जाता है। यहाँ पर देख सकते हो मिनी स्पीकर दिया गया है, कॉम्पैक्ट डिज़ाइन है। 520 mAh की बैटरी मिलती है। वर्जन यहाँ पर जो ब्लूटूथ का है वो 5.0 है, ब्लूटूथ का वर्जन है। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। TWS रेडी आपको देखने को मिल जाता है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर अप टू 10 आवर्स की म्यूज़िक प्ले टाइम मिलता है। बिल्ड इन माइक्रोफोन भी मिलता है। तो ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ है। बैक में यहाँ पर कुछ फीचर्स मेंशन किए गए हैं जिनको आप अपनी स्क्रीन पे खुद रीड कर सकते हो। सेम आपको ये भी ऐसे ही देखने को मिल जाता है दोस्तों। ये भी ऐसे ही है, सेम टू सेम है। और फ़ायदा ये रहता है दोस्तों कि आप एक टाइम पे इन दोनों स्पीकर को एक साथ बजा सकते हो। तो चलिए जल्दी से मैं ओपन करता हूँ यहाँ पर बॉक्स को। तो यहाँ पर एक सील दी गई है, इसको मैं करता हूँ कट और ये निकालता हूँ। तो यार बॉक्स के अंदर बॉक्स है। वाह भाई, अच्छा एक्सपीरियंस है अनबॉक्सिंग का। इसको भी मैं यहाँ पर करता हूँ कट। ये यहाँ से कट होगा। तो हमने कर लिया है बॉक्स को ओपन। जैसे आप बॉक्स को ओपन करते हो तो फ्रंट साइड में आपको एक छोटू सा स्पीकर देखने को मिल जाएगा और ये आपके हथेली में आ जाएगा। जी हाँ, ये कुछ इतना छोटा आपको ये स्पीकर देखने को मिलता है। बहुत ही छोटा है दोस्तों। नीचे इसके मतलब आप कह सकते हो बटन दिया गया है पावर ऑन का। अगर मैं आपको पास में ला के दिखाऊँ तो आप देख सकते हो नीचे यहाँ पर पावर ऑन का बटन हमें मिल जाता है। ठीक है, तो इसको भी हम रखते हैं अभी साइड में। देखते हैं बॉक्स के अंदर हमें क्या मिलता है। तो यहाँ पर तो फॉर्म में एक दिया गया है इसकी सेफ्टी के लिए। और बॉक्स को अगर ओपन करते हैं तो यहाँ पर आप इससे मतलब कैरी करने के लिए इसको यहाँ पर आप बांध भी सकते हो जिससे कि आप इसे ईजिली कैरी कर पाओगे। तो ये आपको एक स्ट्रिप टाइप की मिल जाती है, कैरिंग स्ट्रिप। और आप इसे ये कह सकते हो कि ये एक आपको USB केबल देखने को मिल जाता है। और नीचे एक यहाँ पर गाइड मिलती है जो कि यूज़र मैनुअल गाइड मिलती है। तो ये भी काफ़ी सही चीज़ हमें देखने को मिल जाती है। बॉक्स पे जो भी मटेरियल हमें मिलता है उसको रखते हैं साइड में और हम ओपन कर लेते हैं दूसरे बॉक्स को भी। तो इसको भी हम यहाँ पर ओपन कर लेते हैं। अपने सेकंड बॉक्स को भी कर लेते हैं ओपन कुछ इसी प्रकार। और इसमें वही मटेरियल होगा जो आपको फर्स्ट बॉक्स में देखने को मिला है डेफिनेटली। सो फाइनली दोस्तों ये जो हमारे दोनों स्पीकर हैं उनको मैंने कर लिया है अनबॉक्स। और ये दोनों एक तरीके के ही मिलते हैं, आपको बिल्कुल सेम से आपको मिल जाते हैं। तो हम कर लेंगे इनको पावर ऑन। जैसे इन्हें ऑन करेंगे तो यहाँ पर आपको एक सामने की तरफ ब्लू लाइट जलेगी। इसको भी हम कर लेते हैं पावर ऑन और जैसे ही हम ऑन करेंगे तो ब्लू लाइट जलेगी। तो दोनों दोस्तों आपके जो स्पीकर्स हैं चुटकू स्पीकर्स वो हो चुके हैं ऑन। इनको रखते हैं हम साइड में। तो दोस्तों अगर आप लेना चाहते हो सराउंड साउंड का मज़ा, जी हाँ, मतलब आप चाहते हो कि दोनों एक साथ बजें। और TWS को अगर आप ओपन करना चाहते हो तो यहाँ पर एक ट्रिक आपको करनी पड़ेगी, मतलब एक सेटिंग है वो आपको जानना ज़रूरी है अगर आप इस रेगर को ख़रीदते हो, एयर ड्रम 400 को। बात बेसिकली क्या है कि अगर आप एक पावर बटन ऑन करके ओपन करोगे तो सिर्फ एक एक्टिवेट होगा और फिर आपका जो ब्लूटूथ से बजेगा वो सिर्फ एक ही बजेगा, दूसरा नहीं बजेगा। लेकिन एक समय पे दोनों एक साथ बजाने के लिए आपको करना क्या पड़ेगा, दोनों स्पीकर को एक साथ ओपन करना होगा। जी हाँ, दोनों को एक साथ ओपन करना होगा। तो पहले तो दोनों दोस्तों स्पीकर ओपन हो गए, फिर आपको दोनों स्पीकर पे पावर बटन पे 2 बार टैप करना होगा। अब आप देख सकते हो ये दोनों एक साथ कनेक्ट हो गए हैं।
अब क्या है कि आपको इन स्पीकर्स का मज़ा लेने के लिए इनको थोड़ा सा दूर दूर रखना पड़ेगा। हो सके तो जैसे कि आपका फेस ये है, ये आपका फेस है, तो हो सके तो आपका एक स्पीकर यहाँ पर और एक स्पीकर ऐसे होना चाहिए, चाहे वो दूर ही हो, जैसे कि आप अपने ईयरफोन को पहनते हो कुछ इस प्रकार ऐसे हो। और अगर आप ऐसे ना भी रख पा रहे हो तो क्या करो, साइड में रख दो, लेकिन थोड़ा सा दूर रखो, वरना इसका मज़ा नहीं आएगा। तो मैं कुछ आपको अभी तो ट्राई करके दिखाता हूँ, क्योंकि यार देखो कैमरे पे ये चीज़ें रियल, जो ये आप कह सकते हो इसको एक्सपीरियंस करने वाला है खुद। आप जब खुद एक्सपीरियंस करोगे तब पता चलेगा इसका मज़ा। मैं कैमरे पे इसका आप कह सकते हो कि एक्सपीरियंस नहीं करा सकता, लेकिन फिर भी आई विल ट्राई माई बेस्ट। अब दोस्तों दोनों ये स्पीकर तो आपस में कनेक्ट हो गए, लेकिन आपको इसे ब्लूटूथ से भी कनेक्ट करना होगा। जी हाँ, तो आपको क्या करना है, अपना ब्लूटूथ फ़ोन का ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको जैसे ही ब्लूटूथ आप ओपन कर लोगे तो यहाँ पर आपका जो भी डिवाइस है किसी एक डिवाइस को आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे पर मैं कनेक्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ और ये कनेक्ट हो गए, तो इनमें से आपको एक सेलेक्ट करके देखना है और आपका कनेक्ट हो जाएगा। उसका चलिए मैं आपको यहाँ पर प्ले करके दिखाता हूँ एक म्यूज़िक टाइप का। यहाँ पर ये बेस भी काफ़ी अच्छा प्रोवाइड करते हैं आपको। और अगर आप इसे थोड़ा सा दूर रखते हो और अपने हेड के मतलब आप कह सकते हो अपोजिट साइड में रखते हो, लेफ्ट एंड राइट, तो आपको और अच्छा यहाँ पर सराउंड देगा, सराउंड साउंड यहाँ पर आपको एक्सपीरियंस होगा। तो दोस्तों अगर आप इन्हें बाय करना चाहते हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। आप इन्हें बहुत ही ईजी कैरी भी कर सकते हो और आप ये कह सकते हो मिनी होम थिएटर आप इन्हें कह सकते हो। जी हाँ, ये होम थिएटर तो नहीं है, लेकिन आप इन्हें मिनी होम थिएटर कह सकते हो। मतलब अगर आप होम थिएटर नहीं लेना चाह रहे हो और अगर आप चाहते हो कि कुछ मतलब छोटे पैकेट में बड़ा धमाका मिले, तो ये दोस्तों दोनों धमाके आपको बहुत ईजिली मिल जाएंगे और आप इन्हें एंजॉय भी कर पाओगे, क्योंकि काफ़ी अच्छा क्लियर ऑडियो है, बेस भी काफ़ी अच्छा है और ऑल अराउंड अगर देखा जाए तो साउंड की क्लियरिटी भी बहुत अच्छी है। मतलब मैसी टाइप का आवाज़ आपको सुनने को इसमें नहीं मिलेगा। बात करते हैं दोस्तों गिव अवे की। तो अगर आप दोस्तों इसको जीतना चाहते हो गिव अवे के अंदर, जी हाँ दोस्तों, अगर आप इन दोनों स्पीकर्स को जीतना चाहते हो गिव अवे में, तो आपको कुछ नहीं करना है, वीडियो को लाइक कर देना है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्लिक ऑन सब्सक्राइब बटन, चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत इंपॉर्टेंट है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और कमेंट में लिख के बताएगा कि आपको जो रेगर की तरफ से एयर ड्रम 400 मिल जाते हैं, TWS रेडी ब्लूटूथ स्पीकर जो मिलते हैं, वो आपको कैसे लगे और क्या आप इंटरेस्टेड हैं ऐसे कुछ प्रोडक्ट्स पे, तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और कमेंट करके बताइएगा ज़रूर कि आपको ये प्रोडक्ट कैसा लगा और ऐसी अनबॉक्सिंग जो मैं करता हूँ क्या आपको पसंद आती है या नहीं आती, तो ये सब जरूर कर दीजिएगा। और हाँ, सब कुछ किया तो ठीक है, लेकिन अगर शेयर नहीं किया तब बेकार है सब कुछ करना, तो शेयर करना इस वीडियो को बहुत ज़रूरी है। जी हाँ, और मैं इसका जो भी रिजल्ट है वो आने वाले कुछ ही दिनों में निकाल दूंगा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाकी अगर आप इन दोनों प्रोडक्ट्स को खरीदना चाहते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। बाकी हाईली रिकमेंडेड है, मैं कहूँगा कि बहुत ही अच्छे आप कह सकते हो ये स्पीकर्स हैं। TWS स्पीकर अगर आप चाह रहे हो तो ये TWS रेडी ब्लूटूथ स्पीकर आपके लिए ही बने हुए हैं। दोस्तों अगर आपको ये स्पीकर्स पसंद आए हो जो कि काफ़ी स्मॉल है, तो वीडियो को लाइक जरूर से कर दीजिएगा, जितना हो सके शेयर कर दीजिएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो दोस्तों ऐसी वीडियोज़ मेरे चैनल पर आपको मिलती रहेंगी। फिलहाल के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम, अपना ख्याल रखिएगा।